एक बर्ड होती है वो पहले नेस्ट को तैयार करती है। उसका एक प्लानिंग होता है कि ये नेस्ट कैसा बनना चाहिए, बेबी इसमें आएगा तो कैसे बैठेगा, कितना बड़ा साइज़ क्या होना चाहिए, दरवाज़ा कैसा होना चाहिए, गेट में वो एंटर करेगी, बार बार उनको खाना खिलाने के लिए आएगी तो कैसा होना चाहिए, ये सारी प्लानिंग उनकी चलती है। लोग अलर्ट हो जाते हैं कि इतने समय के बाद में इनका बेबी बर्ड आने वाला है, तो वो नेस्ट की तैयारी इतने दिन पहले करने लगते हैं कि अब हम एग ले करेंगे और अब हमारा बेबी का जो है वो शुरुआत होने वाला है। तो उसमें एग रखते हैं वो, फिर वो हैचिंग होती है और फिर वो उसमें वो एग रखे जाते हैं और उसमें कुछ समय के बाद में कुछ बर्ड्स उन एग के ऊपर बैठती हैं ताकि उनको गर्मी मिलती रहे, और कुछ बर्ड्स अपने एग के ऊपर बैठते हैं ताकि वो गर्म रहें अंडे। वो मेल बर्ड भी नेस्ट को बनाने में फीमेल की हेल्प करता है। मैं बहुत एक्साइटेड थी कि आपसे ये ज़रूर शेयर करूं कि ये लोगों में कोई शिक्षक इनका नहीं होता है। हर कोई पक्षी, हर कोई बेबी बर्ड, मेल फीमेल, हर कोई नॉलेज से भरा हुआ होता है। तो जब इनका बेबी आ जाता है तो उसके बाद में ये लोग कितने एक्टिव हो जाते हैं। मेल भी और फीमेल बर्ड भी दोनों बेबीज़ के लिए ऐसा चुनिंदा खाना लेके आते हैं कि बेबी बर्ड्स को कहीं तकलीफ़ ना हो जाए। देखो कहाँ कहाँ से वो चुन के लाते होंगे, और फिर उनको समय समय पे खिलाना, रात को भी खिलाना, दिन में भी खिलाना, कहाँ से लाएंगे, कितना वो होता है इनको। और 100 तरह के डर भी होते हैं सिक्योरिटी के भी। देखो आप उसको नेस्ट को अगर वो छोड़ के जाएंगे तो उनकी बेबीज़ को खतरा है, और खाना लाने जाएंगे तो उनको टाइम पे खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये भी खतरा है। लेकिन फिर भी वो उस ड्यूटी को बहुत ही बखूबी निभाते हैं, बट उनको वो कुछ कहते नहीं हैं और उनकी हेल्प भी नहीं करते। कभी कभी क्या होता है, थोड़ा सा तो बाहर आएंगे, ऐसे ऐसे करते हुए बाहर आएंगे, बट वो उड़ेंगे नहीं। तो ऐसे करते करते एक समय ऐसा आता है कि उनका पाँव फिसल जाएगा या वो वज़न से थोड़ा नीचे झुक जाएंगे, और वो फिर उनसे कंट्रोल नहीं होता है, तब वो उनको नीचे गिरना ही होता है। ये उनकी पहली उड़ान होती है। और ये जब वो बेबी को खाना खिलाते हैं उसके बाद में फीमेल बर्ड वो उस नेस्ट के गेट पे बैठ जाती है कि जो बेबी बर्ड है वो पोटी कब करेगा। बट वो उसको ऐसे ऐसे देखती रहेगी, और हरकत जब वो ऐसे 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 देखती रहेगी बहुत ही मासूमियत से। और वो बेबी बर्ड जो होते हैं वो थोड़े शैतान होते हैं, और वो ऐसे ऐसे करेंगे कि अंत नहीं करेंगे, लेकिन बाद में देखते हैं कि मदर बर्ड जा नहीं रही है, तो बाद में उसको फीकल सैक के उनको बाहर निकालना ही पड़ता है। और वो जैसे वो उस एक्शन में आते हैं, फीकल सैक बाहर आने के लिए वो एक्शन करते हैं, तो मदर बर्ड उनको देख रही होती है एक टुकटुकी लगा करके, और जैसे ही वो उनकी पोटी बाहर आती है वो चोंच से पकड़ती है और बाहर निकल लेती है। तो ये सिस्टम मैंने कहा इतना इतना फैंटास्टिक सिस्टम और इतना नियम वाला सिस्टम इन बर्ड्स में होता है। बेबी बर्ड बड़े होते जाते हैं, एक समय ऐसा आता है कि इनको नेस्ट छोड़ना ही पड़ेगा। तो बेबी बर्ड जो है वो ऐसे हरकत करती है, कभी थोड़ा सा उड़ देंगी, ऐसे ऐसे करेंगी, पंखों को ऐसे ऐसे करेंगी, बट वो उड़ेगी नहीं। उनकी मदर और फादर बर्ड जो हैं वो उनको देखते रहते हैं